दोस्तों ये मानव एक वीडियो देखता है जिसके अंदर एक माचिस की डब्बी और मास्क की मदद से एक उड़ने वाला लैंप बनाया जाता है, जिसको देखकर तो इसके होश ही उड़ जाते हैं और इस गजब ट्रिक को करने की ये भी सोचता है। तो इसके लिए ये भी एक आदि मानव के जमाने की माचिस की डब्बी और एक मास्क निकालता है और माचिस की तीलियों को अच्छे से सेट करने लगता है और इसके अंदर मास्क को फंसा देता है। और इस पूरे सेटअप को करते करते ये सोचता है कि अगर ये ट्रिक काम करती है तो मैं भी एक लैंप की दुकान खोल लूंगा। तो अब लास्ट में तो ये देखना होगा क्या इसका लैंप उड़ पाएगा या फिर जल जाएगा। मैं हूँ पनौती, जो भी इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा मैं उसको लग जाऊंगा और उसका पूरा दिन खराब कर दूंगा। मेरे होते हुए तुम ऐसा नहीं कर सकते, कमेंट में जय श्री राम लिख दो। तो ये क्या, जैसे ही ये माचिस में आग लगाता है तो इसके लैंप में तो छेद हो जाता है।